ये टाटा विस्टा है गाड़ी की। गाड़ी क्रैंक कर रही है बट चालू नहीं हो रही। तो इसका डायग्नोस किया सबसे पहले मैं स्टेप बाय स्टेप। इसकी सबसे पहले मैंने मीटर में लाइट देखी, चेक लाइट आ रही है, ओके इस ओके कंडीशन। फिर उसके बाद मैंने चेक किया इसकी बैटरी वोल्टेज, बैटरी भी ठीक थी। फिर उसके बाद मैंने चेक किया इसका फ्यूल टाँकी में है लेकिन फ्यूल आगे इंजन में नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब क्या, पीछे मैंने मोटर चेक किया, उसका करंट चेक किया, करंट नहीं आ रहा था। तो वायरिंग मैंने चेक किया तो फॉल्ट अभी तक मिला नहीं। मैंने सोचा वीडियो बनाना। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ उसका जो रिले है वो चेक करता हूँ। इंजेक्शन स्विच ऑन है, बता एक मिनट। ठीक है, करंट की वायर लगा दिया मैंने। अब यहाँ पे जो है, यहाँ पे फ्यूल का रिले लगेगा, हाँ, और यहाँ पे दूसरा SRS का रिले है। तो यहाँ पे मेन करंट हमारी आ रही है, लेकिन यहाँ पे मेन करंट नहीं आ रही। फ्यूल रिले का मेन करंट यहाँ पे नहीं आ रही। इसका प्रॉब्लम देखते हैं कि क्यों नहीं आ रही है। मेन रिले आना, मेन करंट आना चाहिए इसका। तो सबसे पहले मैं चेक करता हूँ आगे की फ्यूज। फिर उसके बाद ये रिले, ये मेरे को लगता है ये बॉक्स खोलना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे भी किसी ने बाईपास किया है, देख रहे, ये खोलना पड़ेगा मेरे को लगता है। तो ये सब फ्यूज़ ओके, ठीक है। अभी देखते हैं आगे का क्या फॉल्ट। तो यहाँ पे वायर में कार्बन आ गया था, कार्बन। अब इसका बोले तो जॉइंट बहुत कदल तरीके से किया गया था, नहीं कहता इसका मतलब जॉइंट बहुत कदल तरीके से किया गया था। अभी मैं प्रोफेशनल तरीके से जॉइंट करूँगा ताकि कस्टमर को प्रॉब्लम ना आए। इसका जॉइंट किया था वो बंदे ने शायद इस वायर में, ब्लैक वायर में नीचे पड़ी, ये वायर में उसने जॉइंट किया था, ये तीनों वायरों को, ठीक है। मैं एकदम परफेक्ट जॉइंट करूँगा इसका, ये तीनों वायरों का। अभी ज़रा इसमें से ज़रा मैं देखूँगा कंटिन्यूटी कि हमारी वायर इसमें से मेन वायर है क्या नहीं, मतलब वो दूसरा फॉल्ट हो जाएगा, वेगड़ा फॉल्ट हो जाएगा। तो कंटिन्यूटी पे सेट करेंगे, एक प्रो मेन पे, ठीक है। अब दूसरा यहाँ पे लगाएंगे, ये वायर ऐसी आ रही है तो शो नहीं कर रहा है, इसको लगाएंगे। तो वायर लगा ना सीधी, तो ये वायर हमारी आ रही है यहाँ से। तो इसको जॉइंट करके देखते हैं मेन करंट आता है कि नहीं अच्छे से। क्लिप लाया दोनों 5 नंबर की, इससे मैं जॉइंट करूँगा इसको। तो वीडियो कट करके बाद में बताता हूँ जॉइंट कैसे किया है। तो इस तरह से जॉइंट कर दिया मैंने अभी क्लिप को देके। तो अब इसको चिकट के मार के देखते वहाँ पे बिंड करंट आता है कि नहीं। बैटरी में सब फिट कर देंगे। मुझे लगता है प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हो गया, ठीक है, सॉल्व हो गया। माइनस पे लगा के करंट आ रहा है कि नहीं, ओके करंट आ गया, प्रॉब्लम शॉर्ट आउट। यहाँ पे बीच में करंट नहीं आ रहा था तो बीच में करंट आ गया, ठीक है। अभी रिले लगा के गाड़ी चालू करेंगे, गाड़ी चालू करेंगे। ये मैंने ऐसे ही समझाने के लिए निकाला था आपसे, करंट आ रहा कि नहीं आ रहा, तो तुम्हारे को बताने के लिए वीडियो में कुछ लोगों को समझ में नहीं आएगा। सामान पकड़ गाड़ी चालू करने के टाइम में करिए।